नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छठवीं की बसंत भाग 1 की पहली कविता, जिसका नाम है वह चिड़िया जो, जिसे लिखा है केदारनाथ अग्रवाल जी ने। सबसे पहले हम कविता का सार जानेंगे, जिसे हम सारांश भी कह सकते हैं। सबसे पहले हम कविता का सारांश जानेंगे। यह कविता एक ऐसी चिड़िया की कल्पना करती है जो खुले आसमान में उड़ती है, किसी पिंजरे में बंद नहीं होती है, अपने मन से जीती है और अपने बच्चों को भी यही सिखाती है। डर से मत जियो, आज़ादी से जियो। कविता हमें सिखाती है कि हमें अपने सपनों के लिए संघर्ष करना चाहिए और कभी किसी बंधन में नहीं बंधना चाहिए। यह कविता एक ऐसी चिड़िया की बात करती है जो खुले आसमान में उड़ती है। वह किसी पिंजरे में नहीं रहना चाहती। वह अपनी मर्जी से उड़ती है, गाती है और अपने बच्चों को भी आज़ादी से उड़ना सिखाती है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि विश्वास और आत्मसम्मान, आत्मनिर्भर बनना सिखाती है। खुद भी है और अपने बच्चों को भी कहती है कि ऐसे ही बनना है, किसी पे निर्भर नहीं रहना है और पिंजरे में कैद होके नहीं रहना है। तो ये कविता अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो, समझ आई हो, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर कुछ पूछना हो तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।